एक छोटे से गांव में एक कुत्ता था जिसे लोग चोर समझते थे। वो बार बार लोगों के जूते उठाकर भाग जाता था। गांव वाले गुस्से में उसके पीछे दौड़ते, उसे मारने तक को तैयार हो जाते। लेकिन उस दिन कुछ अलग हुआ। कुत्ता एक जूता लेकर भागा और एक सुनसान जगह जाकर उन्हें इकट्ठा करने लगा। वो उन जूतों से अपने छोटे छोटे पिल्लों के लिए घर बना रहा था। दूर से दो लोगों ने यह सब चुपचाप देखा और सच्चाई समझ गए। वे धीरे से आगे बढ़े, पिल्लों को प्यार से अपनी गोद में उठाया और कुत्ते को भी अपने साथ घर ले आए। उन्होंने अपने आंगन में उस कुत्ते और उसके पिल्लों के लिए एक छोटा सा घर बनाया। अब वो कुत्ता जो कभी चोर कहलाता था, आज अपने नए आरामदायक घर में बहुत खुश है। अगर आपको ये दिल छू लेने वाली कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें